إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا میں مختصر وقت میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عظمت ان کے مقام اور ان کی شان اور کہ صحابہ کرام میں عظمت کے لحاظ سے جو طبقات ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. اس وقت اس عنوان کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ پہلا نقطہ تو یہ ہے صحابہ کرام کی عظمت, ان سے محبت اور تعلق ہمارے ایمان کا حصہ ہے, اور بالخصوص جب بھی سال میں یہ دن آتے ہیں تو ایک مخصوص واقعہ کی آڑ میں صحابہ کرام کی توہین, تذلیل اور گستاخی کی جاتی ہے. اہل ایمان پر بھی یہ لازم ہے کہ وہ ان کے مقابلے میں ان مبارک ہستیوں کی شان کو اور عظمت کو سنیں اور سنائیں. مطلقاً صحابہ کرام کی یہ عظمت ہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لا تسبوا اصحابی, خبردار میرے صحابہ کی بے ادبی نہیں کرنی, گستاخی نہیں کرنی, توہین نہیں کرنی. کوئی ایسا جملہ زبان سے نہیں نکالنا جس میں میرے صحابہ کی کوئی توہین یا تذلیل یا اہانت کا پہلو پایا جائے. آگے فرمایا کہ تمہیں معلوم نہیں کہ لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا, کہ ایک عام مسلمان میں اور میرے صحابی کے درمیان کیا فرق ہے. فرمایا کہ اتنا فرق ہے کہ اگر دنیا کا کوئی عام مسلمان جو صحابی نہ ہو, بلے وقت کا امام ہو, محدث ہو, فقیہ, اگر وہ شخص اللہ تعالیٰ کے راستے میں احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے, میں جب بھی احد پہاڑ کو اپنی آنکھوں سے جا کر دیکھتا ہوں تو اس پہاڑ کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ نبی علیہ السلام کے وہ فرامین جو اس احد پہاڑ کے متعلق ہیں
ان کو اپنے سامنے رکھتا ہوں۔ کبھی نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ھذا جبل یحبنا ونحبہ، ھذا احد یحبنا ونحبہ۔ صحابہ، یہ احد پہاڑ تم دیکھ رہے ہو، ہم بھی اس سے محبت کرتے ہیں اور یہ احد پہاڑ بھی ہم سے محبت کرتا ہے۔ احد پہاڑ کی جب لمبائی کو، اس کی چوڑائی کو، اس کی اونچائی کو دیکھتے ہیں تو عقل نہیں مانتی کہ دنیا کے اندر کوئی ایسا انسان ہو جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں اتنا زیادہ سونا خرچ کرے، عقل نہیں مانتی۔ یہ ناممکنات میں سے ہے، ناممکنات میں سے، کہ اتنا کسی کے پاس سونا ہو اور وہ خرچ کرے، ناممکنات میں سے ہے۔ تو حدیث کا مفہوم کچھ یوں بنے گا کہ اگر یہ ناممکن چیز بھی ممکن بن جائے، جو کہ ممکن نہیں ہے، ممکن نہیں ہے، لیکن اگر یہ ناممکن چیز بھی ممکن بن جائے اور احد پہاڑ کے برابر کوئی دنیا کا شخص اللہ کے راستے میں سونا خرچ کرے تو یہ کتنی بڑی سخاوت ہوگی، یہ کتنی بڑی نیکی ہوگی۔ آگے فرمایا کہ ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ، اس سخی کے مقابلے میں فرمایا کہ اگر میرا کوئی صحابی اپنی مٹھی میں جو لے کر خرچ کرے تو میرے صحابی کو ثواب زیادہ ملے گا۔ یہ صحابہ کرام کی عظمت ہے، یہ ان کی شان ہے، یہ ان کا مقام ہے۔ ایک حدیث میں ہے لا تزالون بخیر ما دام فیکم من رآنی وصاحبنی، فرمایا لوگو میری امت اس وقت تک، اس وقت تک اللہ تعالیٰ کی رحمت کے سائے تلے رہے گی۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا سایہ ہے، وہ ایک سائبان ہے، وہ ایک چھتری ہے، میری پوری کی پوری امت اس وقت تک اللہ تعالیٰ کی رحمت کے سائے تلے رہے گی جب تک زمین کی پشت پر میرا ایک صحابی بھی باقی رہے گا۔ یہ صحابہ کرام کی عظمت ہے، یہ صحابہ کرام کی شان ہے۔ مطلقاً لا تمس النار مسلمن رآنی ولا من رعا من رآنی، امام ابو نعیم سے لکھ رہے ہیں، فرمایا کہ جس شخص نے ایمان کی حالت میں مجھے دیکھ لیا ہے، ایک لمحے کے لیے بھی وہ شخص جہنم میں نہیں جائے گا۔ اور فرمایا کہ اگر کسی نے مجھے نہیں دیکھا اور میرے دیکھنے والے کو دیکھ لیا ہے تو اس پر بھی اللہ تعالیٰ نے جہنم کی آگ کو حرام کیا ہے۔ حدیث کے راوی ایک دن یہ حدیث اپنے بھتیجے کو بیان کر رہے تھے، اور حدیث بیان کرنے کے بعد بھتیجے سے کہتے ہیں کہ یبن آخی، بھتیجے حدیث تو نے سن لی ہے، اب آگے خوشخبریاں سن۔ قد رآ جابر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی علیہ السلام کو دیکھا تھا، وہ خوش نصیب ہیں۔ وَقَدْ رَأَيْتُ جَابِرًا، اور میں نے اپنی آنکھوں سے سیدنا جابر کو دیکھا تھا، میں اس لحاظ سے بھی خوش نصیب ہوں۔ وَقَدْ رَأَيْتَنِي، تو بھی خوش نصیب ہے کہ تو نے مجھے دیکھ لیا ہے۔ خیر القرون قرنی، یہ بہترین لوگ ہیں، بہترین لوگ ہیں۔ سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے موقوفاً ابو داؤد میں روایت موجود ہے، فرماتے ہیں کہ لموقف ساعت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یغبر فیہ وجہہ افضل من عمل احدکم ولو عمر عمر نوح علیہ السلام۔ فرمایا کہ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ صحابہ کی کیا شان ہے، کیا عظمت ہے۔ فرمایا کہ اگر
किसी शख्स को अल्लाह ताला इतनी उम्र दे दे जो उम्र अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को दी थी। नूह अलैहिस्सलाम की उम्र के बारे कोई नस सरीह नहीं है। अहले इल्म की अकवाल हैं, इनमें से एक राजे कौल ये है कि नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 1400 साल की जिंदगी दी थी, 1400 साल की जिंदगी दी थी, और नबूवत वाली जिंदगी जो है वो 950 साल की है। 950 साल दावत और तबलीग की जिंदगी है। फरमाया कि अगर अल्लाह ताला किसी शख्स को इतनी उम्र दे दे जितनी अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को दी थी, और वो शख्स ये पूरी की पूरी जिंदगी दीनदारी में गुजार दे, इबादत में गुजार दे, कभी अल्लाह ताला की नाफरमानी ना करे, तो बताओ कि इस शख्स ने कितनी नेकियां की हैं, कितनी इबादतें की हैं, इसके पास कितने नेक अमाल होंगे कि 1400 साल इस बंदे ने दीन पर गुजारा है। फरमाया कि एक शख्स ये है जिसने इतना जिंदगी नेकियां की हैं, नेकियों के अंबार लगे हुए हैं, और इसके मुकाबले में अगर किसी शख्स ने ईमान की हालत में खाली खड़े खड़े अल्लाह के पैगंबर के खाली चेहरे को देख लिया है, जो चेहरे के देखने का अजर जो है वो इससे ज्यादा है। हजरात, ये सहाबा कराम की फजीलत है, ये शान है, ये उनका मकाम है। इसी सहाबियत के दर्जे को हासिल करने के लिए लोगों ने मेहनती की, सफर किया, लेकिन इसका ताल्लुक मेहनत से नहीं है। ये तमगा कोशिश और मेहनत से नहीं मिला, बल्कि ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युतीही मन यशा, ये अल्लाह ताला का फजल था, अल्लाह ने जिसको चाह अता कर दिया। अगर मेहनत और कोशिश से ये तमगा मिलता तो इमाम सुनाबही के बारे उलमा से पूछे कितना उसने तवील सफर किया, वतन को छोड़ा, इलाके को छोड़ा, खानदान बिरादरी को छोड़ा। ईमान ला चुके हैं, अकीदा समझ चुके हैं, आमाल समझ चुके हैं, सिर्फ नबी अलैहिस्सलाम को देखने के लिए मदीना की तरफ आ रहे हैं ताकि सहाबा कराम की फहरिस्त में मेरा नाम आ जाए। सफर किया और मदीना मुनव्वरा पहुंच गए। यहां पहुंचने के बाद इनकी सबसे पहली मुलाकात होती है सैयदना उबादा बिन सामित रजी अल्लाह तआला अन्हु से। उनसे पूछते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम कहाँ हैं। सैयदना उबादा बिन सामित रजी अल्लाह तआला अन्हु बताते हैं कि एक हफ्ता पहले अल्लाह के पैगंबर फौत हो गए हैं, मेहनत की लेकिन इस फहरिस्त में शामिल ना हो सके। इमाम ज़हबी रहमहुल्ला ने तज़किरतुल हुफ़ाज के अंदर सुवैद बिन गफला का तज़किरा किया है, जो बड़ी मेहनत और मुशक्क़त के बाद मदीना पहुंचे, बावजूद इसके कि औलाद ने मना किया कि ये उम्र का तकाजा नहीं है कि आप इतना तवील सफ़र करें, लेकिन ख्वाहिश थी कि हो सकता है कि एक लम्हा भी नबी अलैहिस्सलाम को देख लूं और सहाबा कराम की लिस्ट में शामिल हो जाऊं। मदीना पहुंच गए, मदीना की पहली गली में जो ही ये दाखिल होते हैं, सामने देखते हैं कि एक बहुत बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं। जब वो करीब आए, उनसे पूछा कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलने के लिए आया हूं, आप कहाँ मिलेंगे? उस काफिले ने बताया कि इसी वक्त अभी अभी हम नबी अलैहिस्सलाम को सपुर्द खाक करके अपने घरों में जा रहे हैं, अभी हमने दफन किया है सैयद आयशा के हुजरे में, आप मदफून हैं और अब हम अपने घरों में जा रहे हैं। ये एक एजाज था, ये एक तमगा था, अल्लाह ताला ने जिसको चाह अता कर दिया। ये मुतलकन सहाबा कराम की अजमत है, जो हमारे ईमान का हिस्सा है।
پھر صحابہ کرام میں عظمت کے لحاظ سے درجات ہیں، طبقات ہیں. مثلا افضل الصحابہ اہل الحدیبیہ، افضل الصحابہ اہل الحدیبیہ، تمام صحابہ کرام میں پھر افضل ترین صحابہ. تمام صحابہ کی شان سن لیا آپ نے، ان تمام صحابہ کرام میں پھر افضل ترین لوگ وہ تھے جو حدیبیہ کے کنویں پر نبی علیہ السلام کے ساتھ تھے. حدیبیہ کے کنویں پر جس وقت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے بارے اطلاع ملی کہ ان کو شہید کر دیا گیا ہے، یہ حدیبیہ کے کنویں پر 1400-1500 کے قریب صحابہ کرام تھے، یہ تمام صحابہ کرام میں افضل ترین لوگ ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینۃ علیہم واصابہم فتحا قریبا. پانی پلا دے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین، اے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ ان مؤمنین سے راضی ہو گیا ہے. یہ وہ خوش نصیب ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے مؤمنین کہا ہے، جن کے ایمان کی صداقت، ایمان کی تصدیق اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اپنی کتاب میں کہ میں ان مؤمنین سے راضی ہو گیا ہوں. میں یہاں ضمناً آپ سے پوچھتا ہوں، جس جماعت کو اللہ تعالیٰ مؤمنین کہے کہ یہ ایمان والے ہیں، یہ ایمان والے ہیں، یہ مؤمنین ہیں، اگر دنیا کا کوئی شخص، دنیا کی کوئی قوم یا جماعت ان کے ایمان میں شک کرے، ان کو مومن نہ کہے، نعوذ باللہ کہے کہ یہ منافق تھے، ان میں نفاق تھا، ان میں کھوٹ تھا، زہری دعوے تھے، اسلام کا نعوذ باللہ انہوں نے خالی خول چڑھایا ہوا تھا اور نبی علیہ السلام کو گھیرا ہوا تھا، ان کے دل میں ایمان نہیں تھا. جبکہ اللہ فرماتا ہے میں ان ایمان والوں سے راضی ہوں. آگے اللہ یہ بھی فرماتا ہے فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ، فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ، اللہ فرماتا ہے ان کے دلوں میں جو کچھ بھی تھا وہ مجھے معلوم تھا. میں کیوں راضی ہو گیا، میں ان کو مومن کیوں کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ ان کے دلوں کی جو کنڈیشن ہے وہ میرے سامنے ہے. فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ، ان کے دلوں کے ایمان کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے ان پر سکینت، تمانیت اور سکون کو نازل کیا. جن کے دلوں کی صفائی کی گواہی کون دے؟ اللہ تعالیٰ. جن کے ایمان کی گواہی اللہ تعالیٰ دے، ان کے بارے اگر یہ کوئی کہے گا تو اس طرح کے غلیظ جملے ان صحابہ پر تو نہیں آ سکتے، البتہ واپس ان کے ماتھے کے ساتھ وہ چسپا ہو جائیں گے، وہی بات وہی چسپا ہو جائے گی. یہ وہ لوگ ہیں جن سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں راضی ہو گیا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین، میں ان سے راضی ہو گیا. یہ کتنی بڑی بات ہے. اس آیت پر، یہ سورہ فتح کی آیت ہے، اس آیت پر تھوڑا سا غور تو کرے. کتنے مراحل کے بعد، کتنے مراحل کے بعد ایک آدمی دنیا سے جب چلا جاتا ہے، پھر مرحلہ قبر کا آتا ہے، وہاں ایک خطرناک مرحلہ ہے. اس مرحلے میں اگر وہ کامیاب ہو گیا، پھر قیامت کے دن کا مرحلہ ہے، پھر وہاں تین موڑ ہیں، ہر موڑ میں اگر وہ کامیاب ہو گیا، حتیٰ کہ پل صراط کو بھی اگر وہ شخص کراس کر گیا اور جنت میں داخل ہو گیا، تو آج اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا تمہیں کیا چاہیے. اتنے مراحل طے کرنے کے بعد جب یہ لوگ جنت میں پہنچیں گے تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا جنتیو تمہیں کیا چاہیے، یہ کہیں گے اللہ ہمیں سب کچھ مل گیا، باغات مل گئے، محلات مل گئے،
नहरों के मालिक बन गए। अल्लाह हम और क्या चाहें, अल्लाह तआला फरमाएगा नहीं, मेरी जो सबसे बड़ी नेमत थी वो अभी तक बाकी है, वो मैंने तुम्हें नहीं दी। अल्लाह इस जन्नत से बढ़कर भी कोई नेमत है? अल्लाह फरमाएगा जी हां, इससे बढ़कर मेरी नेमत यह है, मैं आज ऐलान करता हूं तुम तमाम जन्नतियों से मैं राजी हो गया हूं, आज के बाद कभी नाराज नहीं होऊंगा। इन तमाम मराहिल को तय करने के बाद जब लोग जन्नत में जाएंगे, अल्लाह ताला ये खुशखबरी उनको सुनाएगा। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा कराम अभी जमीन पर हैं, जमीन की पुश्त पे चलते हैं। अल्लाह ताला इस जमात के लिए फरमाता है, लकद रजी अल्लाहु अनिल मोमिनीन, तुमसे तो मैं अभी भी राजी हो गया हूं। ये अफजल तरीन लोग हैं अहलुल हुदैबिया। पानी मंगवाया था, फिर वह अफजल अहलुल हुदैबिया थे, सुनिए, अफजलो अहलिल हुदैबिया ते अहलो उहुदिन, फिर इन हुदैबिया वालों में अफजल तरीन कौन है? तमाम सहाबा कराम में अफजल तरीन हुदैबिया वाले, अब हुदैबिया वालों में फिर नचोड़, इनमें अफजल तरीन लोग कौन हैं? वो लोग हैं जो उहुद के मैदान में मेरे पैगंबर इस्लाम के साथ शामिल थे। कुर्बान जाएं, इन उहुद वालों के बारे नबी अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं जरा सुनिए। जब लोग कामयाब हो जाएंगे क्यामत के दिन, बराह रास्त जन्नत में जाने वाले लोग जो एक लम्हे के लिए भी जहन्नम नहीं जाएंगे, उनको भी अल्लाह ताला थोड़ी देर के लिए जहन्नम जरूर दिखलाएगा कि अगर तुम लोग मेरी इबादत ना करते, मेरी इताअत ना करते तो इस जहन्नम में जाते। वो जहन्नम देखेंगे जरूर, अल्लाह फरमाएगा ये जहन्नम है, इसको देखो, मैंने तुम्हें निजात दे दी, तुमने इबादत का हक अदा किया, अगर तुम सीधे रास्ते पे ना चलते तो इस जहन्नम में जाते जहां और लोग पड़े हुए हैं, उनको दिखलाते ही जन्नत में भेज दिया जाएगा। लेकिन मेरे नबी इस्लाम फरमाते हैं उहुद में जो लोग मेरे साथ शामिल थे इनको अल्लाह ताला जहन्नम दिखलाएगा भी नहीं, बगैर दिखलाया जन्नत भेज देगा। ये लोग हैं जो उहुद के मैदान में थे। वह अफजलो अहले उहुदिन अहलो बदरिन, फिर इन उहुद वालों में अफजल कौन है? जरा तरतीब को सुनते आइए, दुआ भी करें अल्लाह मुझे सेहत दे और मुझे कुछ कहने की तौफीक अता फरमाए। इन उहुद वालों में, इन उहुद वालों में फिर अफजल तरीन कौन लोग हैं? अहले बद्र हैं, वो 313 हैं जो बदर के मैदान में नबी अलैहिस्सलाम के साथ थे, जिनके बारे का लड़ाई होनी है आज रात। नबी अलैहिस्सलाम सजदे में पड़े हुए और अल्लाह ताला की आगे दरख्वास्त कर रहे हैं कि अल्लाह जब से तूने मुझे नबूवत दी है मैं मेहनत में लगा रहा, बस मेरी ये पूरी मेहनत की पूंजी है जो आज बदर के मैदान में लेकर आया हूं। अगर ये मेरी मेहनत, ये मेरी पूंजी खत्म हो गई, अल्लाह फिर जमीन पर तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा, बस मेरी मेहनत यही है, मेरा सरमाया यही है, मेरी पूंजी यही है, ये सारी की सारी पूंजी आज बदर के मैदान में लेकर आया हुआ हूं, ये मेरी पूंजी है। अगले दिन लड़ाई हुई, अब आप सुने, अल्लाह तआला ने कामयाबी अता फरमाई, एकदम सहाबा कराम ने नबी अलैहिस्सलाम को मुस्कराते हुए देखा, आप मुस्करा रहे हैं,
और फरमा रहे हैं कि आज अल्लाह ताला ने खास तौर पर बदर वालों को अपने अश से झांक कर देखा है, झांक कर देखा है, और देखते ही देखते अल्लाह ताला ने फरमाया है एमलू मा शेतुम कद गफरतु लकुम, ओ बदरियो आज के बाद जमीन पर जो कुछ भी चाहो करते रहो, मैंने तुम्हें माफ कर दिया है। जो कुछ एमलू, ये अल्फाज सही बुखारी के हैं, एमलू मा शेतुम, जो कुछ चाहो करते रहो आज के बाद, जो कुछ चाहो करते रहो। ये कितना बड़ा एजाज है कि जो कुछ चाहो करते रहो, कद गफरतु लकुम, मैंने तुम्हें माफ कर दिया है। ये बदर वाले हैं, सिर्फ वक्त की नजाकत की वजह से मैं एक एक इशारा देते हुए आगे चल रहा हूं। मेरे जज्बात तो आगे बहुत कुछ कहने के हैं, लेकिन बहरहाल जो कुछ कहूं अल्लाह ताला कबूल फरमा ले। ये अहले बदर हैं, इनमें अफजल कौन है? वह अफजलो अहले बदरिन अल-अशरतो, इन 313 बदरियों में फिर अफजल तरीन वो 10 खुश नसीब हैं जिनको एक ही मजलिस में नबी अलैहि सलाम ने जन्नत की बशारत दी है। एक ही मजलिस में आप फरमाते हैं अबू बकरन फिल जन्ना, सईद बिन ज़ैद रजी अल्लाह तआला अन्हो शागिर्दों को यह हदीस सुना रहे थे कि एक दिन एक मजलिस में नबी अलैहिस्सलाम ने 10 खुश नसीबों को जन्नत की खुशखबरी दी और नाम लेकर दी, फिर हदीस सुनाई। जब शागिर्दों ने हदीस सुन ली तो शागिर्द बोल उठे कि आपने जो हदीस सुनाई है उसमें तो 9 आदमी हैं, उसमें तो 9 आदमी हैं। आप फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने 10 आदमियों को नाम लेकर जन्नत की खुशखबरी दी है, लेकिन आपने जो हदीस सुनाई है उसमें तो 9 आदमी। सईद बिन ज़ैद कहते हैं अगर खामोश रह जाते तो मैं भी खामोश रह जाता, अगर तुम बोल पड़े हो तो फिर सुन लो, 10वां खुश नसीब मैं हूं, मेरा भी अल्लाह के रसूल ने नाम लिया था। और फरमाया था वस सईद फिल जन्ना, सईद भी जन्नती है। ये 10 खुश नसीब हैं जिनको एक मजलिस में, वैसे सुन लीजिए मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ सहाबा कराम को जन्नत की बशारतें मिली, लेकिन एक ही मजलिस में 10 खुश नसीबों को नाम लेकर जन्नत की खुशखबरी दी गई, ये अफजल तरीन लोग हैं। इनको अशरा मुबशरा कहते हैं। वह अफजल अशरते अल खुल्फाउल अरबातो, फिर इन 10 खुश नसीबों में अफजल तरीन लोग खुल्फाए राशिदीन हैं। खुलफाए राशिदीन 4 खुलफा, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु, सैयदना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु, सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह, सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु। इन 10 में फिर ये 4 खुश नसीब अफजल तरीन हैं जिनके बारे नबी अलैहि सलाम फरमाते हैं अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन। लोगों अगर सीधे रास्ते पर चलना चाहते हो, वो रास्ता जो सीधा जन्नत को जाता है, तो बस जो मेरा रास्ता है इसको समझ लो, और मेरे बाद खुलफाए राशिदीन का जो रास्ता होगा ये रास्ता भी वही है, और खुलफाए राशिदीन का भी यही रास्ता होगा। इसका मतलब यह है खुलफाए राशिदीन के सीधे रास्ते की भी जमानत मोहम्मद और रसूलुल्लाह दे रहे हैं कि जिस रास्ते पर मैं हूं खुलफाए राशिदीन का यही रास्ता है, और यही रास्ता सीधा जन्नत को जाता है, इस रास्ते की पहचान कर लो, और यही रास्ता खुलफाए राशिदीन का है। हजरात
ان خلفائے راشدین میں پھر وافضل الخلفاء الاربعۃ ابو بکر رضی اللہ عنہ، ان خلفائے راشدین میں پھر افضل ترین انسان سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اے اللہ، میں تیرے فیصلوں پر قربان جاؤں تیرے فیصلوں کے اوپر. کس بچے کے دل میں تو نے یہ سوال ڈالا؟ تو جانتا تھا کہ زمین پر کیا ہونے والا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے کہنے والے کیا کچھ کہیں گے؟ میں قربان جاؤں. بچہ اپنے باپ سے سوال کر رہا ہے، صحیح بخاری اٹھائے. بچہ کس کا ہے؟ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. یہ بات اللہ کو معلوم تھی کہ دنیا میں ایک طبقہ آئے گا جو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت میں غلو کرے گا، اور اس غلو کے اندر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کو گرا دے گا. اس گھرانے کے بچے کے دل میں اللہ تعالیٰ نے ایک سوال ڈالا. بیٹا اپنے باپ سے پوچھتا ہے، باپ کا نام سن لیا، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی عظمت کو بھی ہم مانتے ہیں، سیدنا علی کی شان کو بھی ہم مانتے ہیں. بچہ سوال کرتا ہے، سوال کیا ہے؟ سوال یہ ہے، ای الناس خیر بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. بچہ کہتا ہے، بابا یہ تو بتائیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد زمین پر افضل ترین انسان کون ہے؟ اللہ اکبر. قال ابو بکر، سیدنا علی نے فرمایا، بیٹا اللہ کے نبی کے بعد زمین پر افضل ترین انسان ابو بکر صدیق ہیں. اللہ تعالیٰ نے سیدنا علی کی زبانی یہ جملے کہوا دیے تاکہ اس کو ماننے والے، اگرچہ غلو کی شکل میں مانتے ہیں، انہیں پتا ہونا چاہیے کہ سیدنا علی کے نزدیک افضل ترین انسان کون تھے اس امت میں. بچہ کہتا ہے کہ میں نے بابا سے پھر سوال کر دیا، یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے، میں نے اپنے بابا سے پھر سوال کر دیا، ثم من، بابا یہ تو بتائیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد کون ہے؟ قال عمر، سیدنا علی نے فرمایا، بیٹا ابو بکر صدیق کے بعد اس زمین پر افضل ترین انسان عمر بن خطاب ہے رضی اللہ. چھوٹا سا بچہ ہے، بچہ بہت ذہین ہے، بچہ پھر ذہین، ان کی ذہانت کا اندازہ لگا ہے. بچہ کہتا ہے کہ پھر مجھے خطرہ لاحق ہو گیا کہ اب میں نے اگر اسی طرح سوال کیا تو کہیں بابا عثمان کا نام نہ لے دیں، اس لیے میں نے سوال کا طریقہ کار تبدیل کر دیا اور میں نے کہا ثم انت، بابا پھر تو آپ ہے نا، یہ میں نے پوچھا، ثم انت پھر تو آپ ہے نا. سید علی نے فرمایا، بیٹا پھر بھی میں نہیں ہوں، پھر بھی میں نہیں ہوں. حضرات، یہ ترتیب جو مسلمانوں کے ہاں ہے، کافروں کے ہاں بھی اس وقت یہی ترتیب تھی، وہ بھی یہی سمجھتے تھے. آپ احد کے میدان کو ذرا تاریخ کے آئینے میں ذرا دیکھیں تو صحیح کہ وقتی طور پر جب مسلمانوں کو شکست ہوئی تو نتیجہ کیا نکلا؟ احد پہاڑ کے دامن میں کفار چھپے ہوئے ہیں، ان کا وڈیرا وہیں سے ایک سوال کرتا ہے، کون؟ ابو سفیان، جو بعد میں مسلمان ہو گئے رضی اللہ عنہ. وہیں سے سوال کرتا ہے، افیکم محمدن،
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुसलमानों ये बताओ, क्योंकि बहुत सारे सहाबा शहीद हो गए थे, अब काफिरों को ये पता नहीं था कि कौन इनमें मरा है कौन नहीं मरा, इसलिए ये जानने के लिए कि इनका लीडर, इनका कायद, इनका इमाम मौजूद है या वो भी दुनिया से चला गया। अबू सुफियान ने पहाड़ के दामन से ये सवाल किया, अफीकुम मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों और मुसलमानों ये तो बताओ तुम्हारे अंदर मुहम्मद मौजूद हैं कि नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा कराम को फरमाया कोई जवाब ना दे, खामोश रहो, कोई जवाब ना दे। जब उसको जवाब ना मिला, उसको यकीन हो गया कि मोहम्मद अलैहिस्सलाम फौत हो गए हैं, उसने फिर किसका इंतखाब किया कि इनके कायद, इनके लीडर के बाद फिर कायद कौन हो सकता है। सुनिए, इमाम अब कौन हो सकता है, अब खलीफा कौन हो सकता है, कौन हो सकता है। अबू सुफियान फिर सवाल करता है, अफीकुम अबू बकरिन रजी अल्लाह, मुसलमानों ये बताओ कि अबू बकर सिद्दीक मौजूद हैं कि नहीं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कोई जवाब ना दे, खामोश रहो। सब खामोश हैं। जब उसको जवाब नहीं मिला तो उसे यकीन हो गया कि अबू बकर सिद्दीक भी दुनिया से चले गए हैं। उस अबू सुफियान ने फिर सवाल किया, अफीकुम उमर, कि उमर बिन खत्ताब तुम्हारे अंदर मौजूद हैं कि नहीं। तरतीब देखें, आज दुनिया वाले इस तरतीब को कैसे बदल सकते हैं। फरिश्तों के हां यही तरतीब, अल्लाह के हां यही तरतीब, अहले ईमान के हां यही तरतीब। उस दौर के काफिर भी इस तरतीब को जानते और मानते थे। आज अगर इस तरतीब को कोई बदलेगा वो खुद बदल जाएगा, लेकिन तरतीब तब्दील नहीं हो सकती, इस तरतीब को आगे पीछे नहीं किया जा सकता। बात समझ रहे हैं, इस तरतीब को नहीं बदला जा सकता। किसी को पहले लाया जाए और किसी को बिल्कुल सिरे से हटा दिया जाए, ये नहीं हो सकता। जब अबू सुफियान को जवाब नहीं मिला और खामोशी मिली, खुश हो गया, खुश होकर शिरकिया नारा लगाता है, शिरकिया नारा लगाता है। क्या कहता है, लना औजा वला औजा लकुम, लना औजा वला औजा लकुम, मुसलमानो तुम्हारे तीनों लीडर तबाह बर्बाद हो गए, इसलिए कि हम उज्जा को मानने वाले हैं, हम उज्जा को मानने वाले हैं, हमारे उज्जा ने तबाह कर दिया है, काश कि तुम भी मानने वाले होते। जब शिरकिया नारा उसने लगाया तो नबी अलैहिस्सलाम इस नारे को सुनकर बर्दाश्त नहीं कर सके। फरमाया कि उमर, अल्लाह ने तुम्हें बड़ी आवाज दी है, अब तुम भी एक नारा लगाओ। नारा मैं बताता हूं, लगाओ तुम। अल्लाह रसूल बताइए मैं क्या नारा लगाऊं। फरमाया तुम कहो कि अल्लाह मौलाना वला मौला लकुम, वो जालिमो और काफरो हमारे सारे लीडर जिंदे हैं, सब जिंदा हैं, कायनात के इमाम मोहम्मद रसूलुल्लाह भी जिंदा है, अबू बकर सिद्दीक भी, उमर भी जिंदा है। अल्लाह मौलाना, हम महफूज हैं इसलिए कि हम अल्लाह को मानने वाले हैं, हमारे अल्लाह ने हमारी हिफाजत की है। वला मौला लकुम, और तुम्हारी हिफाजत नहीं हो सकती इसलिए कि तुम अल्लाह को मानने वाले नहीं हो, वो हमारा मददगार है। ये तरतीब है, इसलिए खुलफाए राशिदीन की जो तरतीब है यही तरतीब है, जिसमें सबसे पहले कौन है, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु। और यह तरतीब खुद नबी अलैहिस्सलाम से साबित है, खुद साबित है। ये इस तरतीब को जो आए दिन रोजाना तीन मरतबा खुद सख्ता आजान की शक्ल में इसको बदलने की कोशिश की जाती है, इस तरह के जुमले कह करके, अली जुन वलीयुल्लाह है, वसी रसूलुल्लाह है, व खलीफतुम बिला फस्त, ये अहले ईमान के लिए एक चैलेंज है। रोजाना दिन में तीन मरतबा इस तरह की तरतीब बदलकर गुमराह करने की कोशिश की जाती है, नई तरतीब यही है, तरतीब यही है। हजरात,
जो मेरा एक सवाल है, ये सवाल सबसे पूछो, हर तंजीम से पूछो, हर जमात से पूछो कि बैतुल माल किसके पास होता है, तो इसका जवाब यही मिलेगा, जो जमात का अमीर होगा बैतुल माल उसी के पास होगा, बैतुल माल जमात के अमीर के पास होता है, जमात का जो इमाम है, जो अमीर है, बैतुल माल उसी के पास होता है और उसके हुक्म से, उसकी इजाजत से बैतुल माल को खर्च किया जाता है। इसमें किसी का कोई इख्तलाफ नहीं, किसी का भी कोई इख्तलाफ नहीं। जमीन पर रहने वाला कोई शख्स बता दे कि नहीं, यह तरतीब नहीं है, सब यही मानते हैं। जब मानते हैं तो सुनिए, नबी अलैहिस्सलाम दुनिया में थे, बैतुल माल किन के पास था? नबी इस्लाम के पास थे। आपके हुक्म के मुताबिक बैतुल माल को खर्च किया जाता था मसाकीन पर, यतामा पर, बेवा पर। आपके पास था। अब आप दुनिया से जब चले गए, अब बैतुल माल किसके पास होना चाहिए जो आपके बाद इमाम बनेगा, अमीर बनेगा ना? अब सुनिए, सही बुखारी के हदीस है, एक दिन एक औरत नबी अलैहिस्सलाम के पास आती है, औरत गरीब थी, तामून की दरखास्त लेकर नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होती है। आपके पास क्यों आई? उस वक्त मदीने में बड़े बड़े ताजर रहते थे, अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसा ताजर रहता था, उसके पास ये खातून नहीं गई। किसके पास आती है? नबी अलैहिस्सलाम के पास। इसलिए हालांकि नबी अलैहिस्सलाम की कैफियत उन दिनों क्या है कि 2 महीने हो गए थे और आपके घर में आग तक नहीं जली थी, लेकिन औरत फिर भी आई, तो किसके पास आई? आपके पास आई, क्योंकि आप इमाम हैं और बैतुल माल आपके पास होगा। आपकी जाती पोजीशन क्या है वो अलग चीज है, लेकिन बैतुल माल जो है वो चूंकि अमीर के पास होता है, लिहाजा वो अमीर के पास आई हुई है। अमीर की जाती कंडीशन क्या है कि 2 महीने हो गए और आपके घर में आग नहीं जली, लेकिन खातून फिर भी आपके पास आई हुई है और ताम उनकी दरखास्त कर रही है। इत्तेफाक है कि बैतुल माल उस वक्त कमजोर है, जरूरी तो नहीं कि हर वक्त फंड पड़ा हुआ। नबी अलैहिस्सलाम ने उस औरत से कहा, ठीक है वादा हो गया, वादा हो गया, लेकिन अब तू दोबारा आना, तेरे साथ ताउन करेंगे, जो ही फंड आएगा ताउन करेंगे, वादा हो गया, लेकिन माल नहीं है, बैतुल माल कमजोर है, दोबारा आएगी तेरे साथ ताउन हो जाएगा, अभी तू चली जा। उस औरत ने जाते जाते नबी अलैहिस्सलाम से एक सवाल किया, सही बुखारी उठाए, उसने सवाल क्या किया? वो कहने लगी, अरा आईता इन जेतो फलम अजीद का तानी अल मौता। उस औरत ने कहा, अच्छा ये तो बताएं, मैं अभी चली जाती हूं और अगर मैं दोबारा कुछ पीरियड के बाद आऊं और आपको ना पाऊं, आप दुनिया से चले गए हों, फिर मैं क्या करूं? मतलब यह है कि अगर फिर मैं आऊं, अगर आप फौत हो गए हों, दुनिया से चले गए हो, फिर पता नहीं कौन हो, नए सिरे से एक मसला मुझे यह बता दें कि अगर मैं आऊं और आप ना हूं। और आप ही कहते हैं तानियल मौता, उस औरत का मकसद यह था, अगर मैं आऊं और आप दुनिया से चले गए हो, फिर मैं किसके पास जाऊं? नबी अलैहिस्सलाम समझ गए, आप फरमाते हैं, इन जेते फलम तजदीनी फाती अबा बकरन, अगर तू ना आए, अगर तू आए और मुझे ना पाए, तो फिर यही मसला अबू बकर सिद्दीक के पास रखना। इतनी वसाहत फरमा रहे हैं कि आज बैतुल माल जो मेरे पास है, मेरे जाने के बाद यही बैतुल माल अबू बकर सिद्दीक के पास होगा रज़ी अल्लाह। हजरात, सबका इस नुक्ते पर इत्तेफाक है
कि अंबिया के ख्वाब सच्चे, अंबिया के ख्वाब, जो शख्स किसी पैगंबर के किसी एक ख्वाब को भी सच्चा नहीं मानेगा वो दीन इस्लाम से खारिज हो जाएगा। अगर अंबिया के ख्वाब सच्चे ना होते तो सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम छुरी हाथ में लेकर अपने बेटे को ज़बह करने के लिए ना आते, बल्कि कहते कि हो सकता है ये शैतानी नऊज़ु बिल्लाह ख्वाब होगा, ये वसवसा होगा, ख्याली बातें हैं। नहीं नहीं, आए अपने ख्वाब पर अमल करने के लिए, इसलिए ख्वाब देखने वाले पैगंबर हैं। बच्चे की मां पढ़ी लिखी है, सैयदा हाजरा अलैहिस्सलाम पढ़ी लिखी खातून है, पढ़ी लिखी खातून है, इल्म की समंदर है। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सैयदा हाजरा को ख्वाब सुनाया तो उन्होंने भी ये नहीं कहा कि इब्राहिम ये वसवसा है, आदमी ख्वाब में बहुत कुछ देखता रहता है, लेकिन नहीं, उन्हें मालूम था ये वक्त के पैगंबर हैं और नबी का ख्वाब कैसा है। बच्चे के सामने जब ख्वाब पेश किया, बच्चे ने भी क्या कहा, या अब अतिफहल मात उमर सताज दुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन। ये नहीं कहा बच्चे ने कि बाबा जो आपने ख्वाब देखा है उस पर अमल करें, ये नहीं कहा, कुर्बान जाए। बच्चे ने क्या कहा, बच्चे ने कहा बाबा जो कुछ अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया है अमल करें। बच्चा भी जानता है कि यह हुक्म जो था जबा करने का यह किसका था, एक अल्लाह का था। नबी अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा एक दिन और आपने सहाबा कराम को ख्वाब सुनाया, फरमाया कि मैंने ख्वाब देखा है, ख्वाब क्या देखा है कि एक कुआं है, उस कुएं के ऊपर मैं खड़ा हुआ हूं और मेरे हाथ में डोल है। हदीस सही बुखारी की है, सही मुस्लिम की भी है, मेरे हाथ में डोल है और डोल के जरिए मैं पानी निकाल निकाल कर लोगों को पिला रहा हूं, लोग पी रहे हैं। काफी देर मैं पानी पिलाता रहा, जब मैं थक गया तो वो डोल मैंने अबू बकर सिद्दीक को दे दिया रजी अल्लाह, आप अंदाजा लगाएं कुर्बान जाए। इसकी ताबीर दुनिया वाले बताएं, अगर ये नहीं है तो और क्या ताबीर हो सकती है आप बताएं। फरमाया कि मैंने फिर वो डोल अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला को दे दिया, लेकिन अबू बकर सिद्दीक ने सिर्फ दो डोल निकाले। कितने निकाले, अबू बकर सिद्दीक की खिलाफत का पीरियड कितना है, अल्लाह अकबर कबीरा, दो डोल निकाले। उसके बाद थक गए, फिर वही डोल अबू बकर सिद्दीक ने उमर बिन खत्ताब को दे दिया रज़ी अल्लाह। मेरे उमर ने इतना पानी निकाला, इतना पानी निकाला कि मशरक और मगरब के लोग आ रहे थे और पानी पी रहे थे, लोग खुद भी पानी पी रहे थे, अपने जानवरों को भी पानी पिला रहे थे। और हकीकत भी यही है, हकीकत भी यही है कि उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला के दौरे खिलाफत में जब मदीना के ऊपर बादल आते, लोग खुश हो जाते कि बादल बरसेंगे, हरियाली आएगी, सब्जा उगेगा, फसलें उगेंगी, जानवर खेत खाएंगे और मोटे होंगे दूध। अचानक जब बादल बगैर बरसे चले जाते, लोग परेशान हो जाते कि बादल ना बरसे। सैयदना उमर फरमाते परेशान क्यों होते हो, यहां नहीं बरसे तो किसी और जगह बरसेंगे, बरसेंगे तो वहां से यह जकात आएगा, जकात आएगी या जिजिया आएगा, जाने दो ये कहां जाते हैं, मिस्र जाके बरसेंगे तब भी हमारे पास जकात आएगी, जाने दो शाम जाके बरसे या यहां जकात आएगी या जिजिया आएगा, जाने दो माल अल्लाह की तौफीक से हमारे पास आएगा, घबराते क्यों हो। हजरात अफजल तरीन इस उम्मत की शख्स कौन है, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। मैं बात को खत्म करता हूं, सिर्फ एक दो जुमले कहता हूं। अब जो बात आपको बता रहा हूं, जो अजमत अबू बकर सिद्दीक की रज़ी अल्लाह बता रहा हूं आपको, एड़ी चोटी का दुनिया वाले जोर लगाए इस अजमत में फर्क ला कर दिखलाए या इस अजमत का मुकाबला करके देखें। चोटी का जोर लगाए वो ये है
सहाबा कराम में सिर्फ एक घर ऐसा है, सिर्फ एक घर ऐसा है जिस घर की चार नस्लें सहाबा कराम हैं, और ये घर मेरे अबू बकर सिद्दीक का है रजी अल्लाह। चार नस्लें, बाप सहाबी, बेटा सहाबी, पोता सहाबी, पड़ोता सहाबी, चार नस्लें सहाबा कराम का दर्जा रखती हैं। ये एक घर है और ये घर मेरे अबू बकर सिद्दीक का है रजी अल्लाह। जाओ इस अजमत का मुकाबला करके लाओ, यह इस तरतीब को बदल कर रखो। सहाबा कराम में ऐसे घर मिलेंगे, दो पुश्ते सहाबा की या तीन पुश्ते, यके बाद दिगरे चार नस्लें चार पुश्ते सहाबा कराम हूं। यह अजमत किसको हासिल है? सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की। मैं नाम बता दूं ताकि बाद में आपको कोई परेशान ना करे कि वो कौन है। अबू कुहाफा सहाबी हैं रजी अल्लाह अन्हु। अबू कुहाफा फतह मक्का के मौके पर मुसलमान होते हैं, वो सहाबी हैं। अबू कुहाफा रजी अल्लाह, अबू कुहाफा के बेटे अबू बकर सिद्दीक सहाबी हैं रजी अल्लाह। अबू बकर सिद्दीक के बेटे अब्दुलरहमान सहाबी हैं रजी अल्लाह। अब्दुलरहमान के बेटे मोहम्मद, वो भी सहाबी हैं रजी अल्लाह। चार पुश्ते, बल्कि दोनों तरफ से चार पुश्ते हैं, बेटे की तरफ से भी और बेटी की तरफ से भी। अल्लाह हू अकबर, बेटे की तरफ से भी और बेटी की तरफ से भी। अगर बेटी की तरफ आते ही तो अबू कुहाफा सहाबी, उनके अबू बकर बेटे अबू बकर सिद्दीक सहाबी, अबू बकर सिद्दीक की बेटी अस्मा सहाबी, अस्मा के बेटे अब्दुल्ला बिन जुबैर वो भी सहाबी। चार पुश्ते बेटी की तरफ से भी और बेटी की तरफ से, चार पुश्ते जिस घर की सहाबियत का दर्जा रखती हूं, उनको मुकाबला कर सकता है? अल्लाह ताला सहाबा कराम की अजमत को समझने की और दिलों मिठाने की तौफीक अता फरमाए। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलैल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह फरमाते हैं दीदी कसम।